Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum friends, welcome back to my YouTube channel. So I hope that you all are fine and doing well in your home. So as you can see that today I'm here sharing for a very beautiful collection about your crochet patterns, sparrows, about your animals, and all about your latest new collections as well. So make sure to subscribe my channel and make sure to press the bell icon as well. It's a very latest video about your latest new beautiful collection about your latest animal teas and all about your animals, like handmade animals collection and ideas. So I hope that you are interested in my video as well. So make sure to subscribe my channel and make sure to press the bell icon as well. It's a very latest and very beautiful collection, so don't forget to share this video with your friends and don't forget to subscribe as well. So coming back to our topic, guys, today it's a very creativity, and today video is just for your fun and it's all just for your creativity. That if you're like wandering down, or if you're like wandering a freely alone place, or like if you are like too bored, so you can watch this video as well, because in my video you can see all about your animals, all about your handmade animals जिनको आप लोग इजीली खुद भी बना सकते हैं. तो कमिंग बैक टू टॉपिक गाइस, जिस तरह के बता चुकी हूँ पहले भी, अगर आप लोग बोर्ड हैं या फिर इस तरह की कोई कलेक्शन आप लोग को नहीं और मिलती तो आप लोग इस वीडियो को ज़रूर देखें. खुद भी बना सकते हैं इस तरह के लेटेस्ट आप लोग आइडियाज़, और भी आप लोगों के लिए मैं आइडियाज़ लेकर आती रहूँगी. तो देखना चाहते हैं और न्यू आइडियाज़ तो बताएं. अगर आप लोग कोई इस तरह के और डिफरेंट न्यू आइडियाज़ देखना चाहते हैं तो भी आप लोग मुझे बता सकते हैं. डिपेंड आप पे करते हैं आप लोग इस तरह के आइडियाज़ को किस तरीके से देखते हैं. वेरी ब्यूटीफुल कलेक्शन अबाउट योर latest new crochet patterns, about your sparrows and about your animals. So guys, it's very latest and very beautiful collection, so make sure to subscribe my channel and make sure to press the bell icon as well. It's very latest and very beautiful video, as I've told you before. So don't forget to share this video with your friends and don't forget to subscribe my channel. और अगर आप लोग इस तरह के और डिफरेंट आइडियाज़ देखना चाहते हैं तो आप लोग मेरे और चैनल से भी विज़िट कर सकते हैं. और विज़िट करने के साथ साथ अगर इसी किस्म के आइडियाज़ का कोई ट्यूटोरियल चाहिए, इस तरह के अपने पहले वीडियोस में भी बता चुकी हूँ, तो आप लोग मुझे इजीली कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, जो कि मैं आप लोग के लिए इंशाल्लाह उस किस्म के आइडियाज़ और डिज़ाइंस को ले आऊँगी. तो ये देख सकते हैं इस तरह के डक स्टाइल में बहुत ज़्यादा क्यूरियस कलेक्शन है, स्पेशली फॉर किड्स, स्पेशली फॉर बिगनर्स एंड स्पेशली फॉर योर चिल्ड्रंस, क्योंकि उनको इस तरह के आइडियाज़ का कलेक्शंस का शौक़ होता है. तो आप लोग खुद बनाना चाहें इस तरह के आइडियाज़ को, इस तरह की कलेक्शंस को अपने बेबीज़ के लिए, अगर वो कहते हैं छोटे बच्चों के लिए, या फिर अगर आपके पास खुद कोई एनिमल्स या पेट्स वगैरह इस तरह रखे हुए हैं, या फिर कोई मतलब इफ़ यू लाइक कोई कैट्स वगैरह भी हैं, तो भी आप लोग उनके लिए इस तरह के आइडियाज़ को परचेज़ कर सकते हैं. लेकिन परचेज़ करने के साथ साथ आपको पता है कि इनके रेट्स भी बहुत हाई होते हैं. तो आप लोग खुद चाहें बनाना चाहें तो बनाएं, इजीली बन सकते हैं. क्रोशेट में पैटर्न्स कोई मुश्किल नहीं होते. तो मेरी कोशिश यही होती है कि मैं आप लोगों के लिए डिफरेंट और खूबसूरत न्यू कलेक्शंस लेकर आऊँ. सो आई होप कि आप लोग आज की वीडियो को बहुत इन्जॉय करेंगे. नाउ कमिंग बैक टू आवर टॉपिक, आई होप कि आप लोग आज की वीडियो को इन्जॉय करेंगे अबाउट योर पैरट्स, अबाउट योर ऑल लाइक फॉरेस्ट एनिमल कलेक्शंस. So all about your birds and all about your like flying animals. So I hope कि आप लोग पसंद आएंगे, क्योंकि इसमें सारे आप लोग को तकरीबन flying animals मतलब कि जो birds होते हैं, obviously animals तो नहीं कहेंगे, birds भी कह सकते हैं, आप पे डिपेंड करता है. ना my video almost has been ended. तो अपने दुआ में याद रखिएगा. अगर कोई ट्यूटोरियल चाहिए, as I've told you before many times, तो आप लोग मुझे बता सकते हैं. अल्लाह हाफिज़, टेक केयर ऑफ़ योरसेल्फ एंड फैमिली, बाय बाय.